हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल पर। मैं आपका साथी प्रताप हाजिर हूँ फिर आज एक नई वीडियो के साथ। आज मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ और एक और बहुत शानदार वीडियो। जी हाँ, आपके लिए खुश खबरी है कि दिल्ली की जो एक और भर्ती है उसके एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। तो ये कौन सी भर्ती है, किस भर्ती के एडमिट कार्ड जारी हैं और ये अभी अभी नोटिस आया है, कौन सी भर्ती का नोटिस आया है, हम जानेंगे पूरी डिटेल इस वीडियो में। आप बने रहे हमारे साथ और वीडियो को पूरा लास्ट तक देख। अभी मैं साइट के ऊपर पहुंच चुका हूं। अभी आपको दिख रहा है दिल्ली डीडीए जेएसए थर्ड टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड, यानी इसके एडमिट कार्ड आ चुके हैं। अभी आपको दिख रहा है, मैं अभी जैसे इसके ऊपर क्लिक करता हूं तो आपको पता चल गया होगा। तो ये जो दिल्ली की एक भर्ती थी स्टेनोग्राफर ईटीसी, इस भर्ती की क्या कि अभी एडमिट कार्ड आ चुके हैं। तो इस भर्ती में टोटल पोस्ट 629 वैकेंसी थी, जिसमें से एडमिट कार्ड आए हैं जेएसए स्टेज थर्ड टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड, यानी दिल्ली डीडीए दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी की पोस्ट है जेएसए स्टेज थर्ड, जिसके टाइपिंग टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड आ चुके हैं। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट पेज ये निकल के आता है। तो अभी इसमें दे रखा है कैंडिडेट लॉगिन। तो इसमें आपको अपनी यूजर आईडी डालनी है और इसमें आपको अपना पासवर्ड डालना और फिर यहाँ पे लॉगिन कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन कर देते हैं तो आपका एडमिट कार्ड शो हो जाएगा। तो ये जानकारी आपके साथ शेयर करनी थी। कैसी लगी आपको हमारी वीडियो, कृपया हमें कमेंट करके बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।